स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube चैनल सूरत बॉय किस्सा में। दोस्तों रेलवे से जुड़ी किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप सूरत बॉय किस्सा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों सूरत बॉय किस्सा की तरफ से आप सभी को हैप्पी छठ। तो दोस्तों फाइनली जैसा मैंने हर वीडियो में बताया था वैसे आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। रेलवे जब कोई स्पेशल में ट्रेन निकालती है, अगर उसमें लगातार क्राउड देखने को मिलता है तो रेलवे उसकी ट्रिप बढ़ा देती है। आज दोस्तों बहुत सारी स्पेशल ट्रेन की ट्रिप रेलवे की तरफ से बढ़ा दी गई है, तो आप वीडियो पे बने रहेंगे तो ईजी तरीके से आपको पूरा समझ में आ जाएगा। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी भले हो सकती है, मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा लंबा वीडियो ना हो, क्योंकि ट्रेनें बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ाई गई। हालांकि रेलवे ने फिर से बोला है जब कोई ट्रेन की डेट बढ़ाई जाती है उसकी नई डेट पे बुकिंग होती है। तो बुकिंग के लिए दोस्तों आपको IRCTC की वेबसाइट और एप्लीकेशन पे वीडियो देखने के बाद तुरंत ही विजिट करना पड़ेगा। हो सकता है बहुत सी ऐसी ट्रेनें हो जिनकी बुकिंग चालू हो गई हो सकता है उसमें आपको कंफर्म टिकट मिल जाए, क्योंकि दोस्तों बहुत से लोग गाँव से शहरों की तरफ या फिर शहरों से गाँव की तरफ गए हैं, अब वापस दोस्तों शहरों की तरफ आना चाहेंगे। तो दोस्तों इसलिए रेलवे ने अप डाउन दोनों की ही ट्रिप इंक्रीज की है। तो ज़्यादा टाइम ना लेके चलो हम फटाफट उन सभी स्पेशल ट्रेन की लिस्ट जान लेते हैं जिनकी रेलवे की तरफ से ट्रिप बढ़ाई गई है। और दोस्तों रेलवे ने साफ साफ बोला है कि जिनके पास कन्फर्म टिकट है वही यात्रा कर सकते हैं, लेकिन यात्रा तो अभी सब कर रहे हैं, भले वो पेनल्टी दे के करें या फिर बहुत से ऐसे यात्री हैं जो बिना पेनल्टी दिए ही अपने डेस्टिनेशन स्टेशन तक पहुंच जा रहे हैं। लेकिन सूरत बॉय किस्सा की तरफ से आपको रिक्वेस्ट है कि दोस्तों टिकट ले लीजिए और कोशिश कीजिए कि कंफर्म टिकट ही ले, आपका सफ़र आरामदायक रहेगा तो ज़्यादा सही रहेगा। तो चलो हम फटाफट उन सबकी लिस्ट जान लेते हैं। फाइनली फ्रेंड देख सकते हैं 01676 आनंद बिहार से मुजफ्फरपुर जंक्शन 17 नवंबर तक चलेगी। वही 01675 मुजफ्फरपुर जंक्शन आनंद बिहार के लिए 18 नवंबर तक ये ट्रेन चलने वाली है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं 01670 नई दिल्ली से दरभंगा के लिए 18 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद दोस्तों 01669 दरभंगा से नई दिल्ली के लिए 19 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01656 चंडीगढ़ से गोरखपुर के लिए 18 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद 01655 गोरखपुर से चंडीगढ़ के लिए 19 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01660 नई दिल्ली से बरौनी जंक्शन के लिए 19 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01659 बरौनी जंक्शन से नई दिल्ली के लिए 20 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01662 आनंद बिहार से सरहसा के लिए 18 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद 01661 सरहसा से आनंद बिहार के लिए 19 नवंबर तक चलने वाली है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं ट्रेन नंबर 01668 आनंद बिहार से जयनगर के लिए 19 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद देख सकते हैं 01667 जयनगर से आनंद बिहार के लिए 20 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें उसके नीचे की ट्रेन आप यहाँ देख सकते हैं 01633 नई दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा के लिए 21 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01634 श्री माता वैष्णो देवी कटरा के लिए नई दिल्ली के लिए 22 नवंबर तक ट्रेन चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01636 भटिंडा से वाराणसी के लिए 21 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01635 वाराणसी से भटिंडा के लिए 22 नवंबर तक ट्रेन चलने वाली है। उसके बाद देख सकते हैं 01654 श्री माता वैष्णो देवी कटरा से वाराणसी के लिए 21 नवंबर तक चलेगी। 01653 वाराणसी से श्री माता वैष्णो देवी कटरा के लिए 23 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद 01674 दिल्ली से वाराणसी के लिए 21 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप नीचे देख सकते हैं ट्रेन नंबर 01673 वाराणसी से दिल्ली के लिए 22 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01671 आनंद बिहार से श्री माता वैष्णो देवी कटरा के लिए 18 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01672 श्री माता वैष्णो देवी कटरा से आनंद बिहार के लिए 19 नवंबर तक चलेगी। ट्रेन नंबर 01249 पुणे से भगत की कोठी स्पेशल 19 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 01250 भगत की कोठी से पुणे स्पेशल 20 नवंबर तक चलेगी। उसके बाद ट्रेन नंबर 05303 गोरखपुर से एर्नाकुलम पूजा स्पेशल ट्रेन 13 नवंबर को गोरखपुर से चलेगी। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेन नंबर 05304 एर्नाकुलम से गोरखपुर पूजा स्पेशल ट्रेन 15 नवंबर को एर्नाकुलम से चलेगी। ट्रेन नंबर 07459 दानापुर से सिकंदराबाद छठ पूजा स्पेशल 11 नवंबर को संचालित होगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेन नंबर 02101 लोकमान्य तिलक शालीमार स्पेशल 29 मार्च 2022 तक चलेगी, जबकि ट्रेन नंबर 02102 शालीमार लोकमान्य तिलक 31 मार्च 2022 तक चलने वाली है। उसके बाद दोस्तों दक्षिण मध्य रेलवे की तरफ से विशाखापट्टनम सिकंदराबाद के बीच 6 स्पेशल ट्रेनों की घोषणा की गई है, जो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता दे रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ट्रेन नंबर दोस्तों 07506H नांदेड़ बिदार, जो कि दोस्तों टाइम वगैरह देख सकते हैं। डेट्स ऑफ जर्नी 18/11/2021। उसके बाद दोस्तों 07507 ये 20/11/2021। उसके बाद दोस्तों TC 085 विशाखापट्टनम सिकंदराबाद वीकली स्पेशल दोस्तों 16/11/2021 एंड 23/11/2021 को चलने वाली है। उसके बाद जो चौथी ट्रेन 08586 सिकंदराबाद विशाखापट्टनम
ये दोस्तों 17/11 और 24/11/2021 को चलने वाली है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं 07506 नांदेड़। उसके बाद दोस्तों कौन कौन से कोचेस रहेंगे आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं इसके कौन कौन से कोचेस रहेंगे। एसी के कोचेस दोस्तों रहेंगे और स्लीपर के भी कोचेस यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। बस दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये छोटी सी अपडेट देने वाला था। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।